दोस्तों इस वीडियो में हम सोनालिका ट्रैक्टर के गियर लगाने के ट्रिक समझने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। बिल्कुल सिंपल है। ये हमारा साइड शिफ्ट गियर है दोस्तों। गियर न्यूट्रल कर दो, उसके बाद गियर को छोड़ दो। जहाँ पे अपने आप रुका हुआ है उसके सीध में यानी बीच की पोजीशन पे आपका 2 लिखा हुआ है, पीछे 3 लिखा हुआ है। तो ये 2 गियर आप लगाने सीख गए। फिर आप क्या करो, गियर न्यूट्रल कर दो और सबसे इस साइड गियर को लेके आओ, पीछे दबा दो। आपका दोस्तों यहाँ क्या लिखा हुआ है देखिए, 1 नंबर लिखा हुआ है, तो यहाँ आपका 1 नंबर लग गया है। फिर न्यूट्रल कर दो, सबसे उस साइड लेके जाओ, आगे दबा दो, आपका 4 नंबर लग जाएगा। फिर न्यूट्रल करेंगे तो आपका बीच की पोजीशन पे आ जाएगा। फिर आपको जैसे रिवर्स लगाना है तो सबसे इस साइड लेके आ जाओ और आगे दबा दो, आपका यहाँ पे रिवर्स लग जाएगा।